हेलो माय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू चैनल। यू आर वाचिंग J15R। तो काफ़ी बारिश हो रही है अभी 2-4 दिन से, तो बाइक की केयर बहुत ज़रूरी है। तो ये दिखाते हैं, देखो इसमें रखा है मोटूल वाला सिस्टम। इसमें C1 C2 जो चेन स्प्रे चेन क्लीनर आता है वो है। और फिलहाल हम यूज़ कर रहे हैं एडलब का। और ये रेड में आपको दिखाई दे रहा है हमारे पास WD-40 की बड़ी वाली बोतल 170 ग्राम वाली। और फिलहाल हम ये वाला यूज़ करते हैं, छोटे वाली बोतल निकाल लेते हैं WD-40 की। एंड ये हमारे पास बाइक जिक्सर। तो हीटिंग पे तो हमने कर दिया। अभी इस पे हम पहले अप्लाई करते हैं WD-40 ताकि जंग वगैरह से बचा रहे और मॉइस्चर निकल जाए। तो इसके बाद हम अप्लाई करेंगे अपना एडलब का ये वाला चैन स्प्रे, जो कि 500 ml में आता है। 255-56 रुपीज़ के समथिंग आता है, अच्छा है। और डिक्सर में आपको बताया मेन स्टैंड आता है, बीच वाला सेंटर स्टैंड आता है, तो उससे आप बहुत ही ईजी तरीके से लगा सकते हैं। और टायर को इस तरह से चलाते रहिए और लगाते रहिए। तो भाई इसी तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा बजट में है क्योंकि 120 रुपये के आसपास ये आ जाती है आपकी WD-40। एंड 257-258 रुपीज़ के समथिंग आ जाता है आपका ये एडलब का 500 ml में। तो आपका आराम से चल जाएगा 3 से 4 महीने, जैसे आप अप्लाई करते हैं ज़्यादा भी चल सकता है। तो मेरे पास तो 3-4 है, तो ऑलमोस्ट पूरे साल चल जाएगा ये। तो इसी तरह से आप अपनी बाइक को रस्टिंग की प्रॉब्लम से बचा सकते हैं। एंड जो चेन से आवाज़ आती है बिल्कुल स्मूथ चलेगी, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आएगी। तो इसी तरह की वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग, नाइस टू सी ऑल। जय हिंद, वंदे मातरम, कीप लविंग एंड कीप सपोर्टिंग।